सो योर प्रॉब्लम इज टेस्ट पेपर 18। यस, व्हाट इज द प्रॉब्लम इन टेस्ट पेपर 18? यस, टेल मी व्हाट इज द प्रॉब्लम ऑफ प्रॉब्लम। टेल मी द प्रॉब्लम प्लीज। Tell me the problem, please. What is the problem in test paper 18? हाँ, ओके ओके, बताओ बताओ बताओ। ओके ना, मीन क्वेश्चन नंबर ए, पार्ट फाइव, फिफ्थ क्वेश्चन। The angle of a quadrilateral are in the ratio 2 is to 3 is to 4 is to 6. Find the measure of angles. Okay. So the question number A, and this is the fifth part. Angle of a quadrilateral. Okay. So let the angles be 2x, 3x, 4x, 6x. Please, if the audio is, please close the audio after asking the question, please. Otherwise, your noise is recorded. तो फिर जब हम इस तो फिर वो बाद में सुनाई देगा. So please mute your audio if the audio is not required. Everyone, please mute the audio if the audio is not required. और किसी को कुछ नहीं बोल रहा है तो अपना audio close कर ले. If he or she want to ask something, then open the audio. Okay. Let the angles be 2x, 3x, 4x and 6x according to the ratio 2x, 3x, 4x and 6x. And now, what is the angle sum property of quadrilateral? What is the angle sum property of quadrilateral? ये किसका क्वेश्चन है वो प्लीज बताए मुझे. What is the angle sum property of quadrilateral? हाँ तो वर्षा मुझे ये बताओ कि what is the angle sum property of a quadrilateral? Quadrilateral के angles का sum कितना होता है? Good. So now 2x plus 3x plus 4x plus 6x is equal to 360. Now add it. 6 plus 4, 10. 10 plus 5, 15x is equal to 360 degree. So x is equal to 360 degree upon 15. 15, 2's are 30 and 15, 4's are 60. So the value for x is 24. Now angles are 2x means 2 into 24, 3x means 3 into 24, 4x means 4 into 24, and 6x means 6 into 24. Now the total is, find out the total. 24 2s are 48 degree. You can put degree here because these are the angles of the quadrilateral. Now, 3, 4, 12, 1 carry, 72 degree is the second angle, 16, 1 carry, 8, 1, 96 is the third angle, and the fourth angle is 144 degree. Is it clear now, Varsha? Okay, anyone other have any doubt in chapter numbers 18? Any kind of doubt you can ask, please, to clear yourself. Agar koi bhi doubt hai to please poocho. If you ask, then better to clear. Because this chapter is coming in our PT 9, so please
टेक केयर अबाउट दिस. यस आस्था, यू हैव एनी डाउट? स्नेहा, वर्षा, और कोई डाउट है? सौरभ, आई से कि इज देयर एनी मोर डाउट और नाउ द डाउट्स आर फिनिश्ड? ओके, यू डोंट हैव एनी डाउट नाउ, गुड. सो आस्था, कैन यू प्लीज टेल मी हाउ मेनी स्टूडेंट नाउ इन ऑनलाइन क्लास, इन आर ऑनलाइन क्लास? 9 स्टूडेंट्स. ओके, सो नाउ लेट अस स्टार्ट चैप्टर नंबर 19. Now let us start chapter number 19. Chapter number 19 is three dimensional shape. Now three dimensional shape, in shortcut 3D shape. In shortcut, 3D shapes. Clear? 3D shapes. So, everyone open page number 210 and now see. Idea of space, the three dimensional shapes are. First, three dimensional shapes are cube, cylinder, then sphere, then cone, then prism, then pyramid. In this chapter, we will discuss about cuboid, cube, cylinder, sphere, cone, prism, and pyramid. And these are 3D shapes. Now the question is, why? Why? Now the question is why? Why this is 3D shape? Because when we are studying 3D shape, we know that why we called cuboid is a 3D shape. Cube or cylinder or sphere, cone, prism or pyramid is a three dimensional shape. Every time you can see, first we see some 2D shapes. Now the 2D shapes, first what is 2D shapes? Rectangle, square, or we say that quadrilateral. Better we say quadrilateral. Better we say that quadrilateral. Quadrilateral. So quadrilateral is a 2D shape. Circle, we just read about this circle. Circle is a 2D shape. In circle, so how do we draw a circle? How do we draw a circle? We draw a circle with the help of radius. Only the radius is required to draw a circle. If we know the radius, we are able to draw the circle equal to that radius. So it is a flat 2D shape, two-dimensional shape. Means you can see the front portion or the back portion. Agar hum isko kaat le is shape ko paper pe, if we cut a circle, agar hum kisi circle ko cut kar le, to uske kitne faces dekh sakte hain? Only the two.
one is the front face and second is the back face. Okay, उसी तरह से if we draw a rectangle, if we draw a rectangle, suppose we draw a rectangle, हमने एक rectangle draw किया and we cut, हमने इसको cut कर दिया. जब हमने इसको कट किया तो आस्था कैन यू प्लीज टेल मी हाउ मेनी फेसेस आर विजिबल इन दिस. ओनली द टू फेसेस बट दैट फेस इज द सेम फेस. यस सेम फेस बिकॉज द फ्रंट एंड द बैक व्यू ओनली देर इज ओनली टू व्यू फ्रंट व्यू एंड बैक व्यू. इफ द डायमेंशन ऑफ फ्रंट मीन्स सपोज दिस इज लेंथ एंड दिस इज ब्रेथ. If it is length and breadth, dimension is same if we see either the front portion or the back portion. So it means for this, there is two dimension only. Means for circle, we require two, see, if all are radius, how many radius are possible? How many radius? This is the question. Maybe I include you in your next PT also. How many radius is possible in a circle? How many radius we can draw in a circle? Sneha, can you answer please? How many? Yes. Yes. Infinite circle, infinite radius, infinite diameter, infinite chord we can draw in a circle. एक circle के अंदर हम infinite number of radius, infinite number of डायमीटर इन्फिनाइट नंबर ऑफ कॉर्ड्स ड्रॉ कर सकते हैं. सो 2D शेप्स मीन्स द टू डायमेंशंस आर देयर. डायमेंशंस लाइक इफ वी टॉकिंग अबाउट रेक्टेंगल देयर इज टू डायमेंशन. वन इज द लेंथ एंड सेकेंड इज द ब्रेथ. ओके क्लियर. सो 2D फिगर्स आर द फिगर दैट इज ओनली ड्रॉन ऑन अ पेपर. एक पेपर पे हम उसे ड्रॉ कर सकते हैं. सिर्फ हम उसे ड्रॉ कर सकते हैं. वी कैन एबल टू वी जस्ट ड्रॉ द 2D शेप्स ऑन अ फ्लैट पेपर बट वी ड्रॉ ऑल्सो द 3D शेप्स. सो वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन 2D एंड 3D? दिस इज द फर्स्ट थिंग कि भाई हम क्या क्यूबॉइड को हम ड्रॉ नहीं कर सकते? क्यूबॉइड को ड्रॉ कर सकते हैं हम? Anyone please answer. बीच में आंसर बताना है एंड जस्ट ओपन योर माइक एंड यस यस. क्यूबॉइड को भी हम ड्रॉ कर सकते हैं, क्यूब को भी ड्रॉ कर सकते हैं, सिलेंडर को भी ड्रॉ कर सकते हैं, स्फीयर को भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोन को भी ड्रॉ कर सकते हैं. तो मतलब उसको ड्रॉ तो कर ही सकते हैं, तो फिर क्या डिफरेंस हुआ? वॉट इज द डिफरेंस एक्चुअली डिफरेंस बिटवीन 2D एंड 3D शेप्स? सो द बेसिक द मेन इंपॉर्टेंट डिफरेंस one is two dimensions are given. Two dimensions in 2D or 3D. So this is basically the difference. 2D, two dimensions are where versus 3D. Now, first we understand what is 2D and what is 3D. 2D के बारे में तो हमें पता है कि लेंथ और ब्रेथ हो गया. अगर हम एक रेक्टेंगल को कंसिडर करते हैं सो इट मीन्स दैट देयर इज अ लेंथ एंड ब्रेथ ऑल्सो. सो बट वॉट इज 3D? तो अब 3D को देखने के लिए हम एक छोटा सा क्यूबॉइड बनाते हैं. Now see, this is a cuboid. अगर हम एक cuboid को बनाते हैं तो उसमें क्या difference आ जाता है? तो इसमें 3D कौन सा आ गया? Anyone? No, please tell me. Asta, you know which is the 3D? Which is the 3D here? See, this is the length. Everyone mark please. This is the length
and this is the breadth, and the third dimension is the height. The third dimension is the height. So third dimension is here, height. Clear? In 3D shape, third dimension, always the third dimension is height. Clear? Is that clear? In 3D shape, height is the third dimension. Okay? तो ये सबको क्लियर हो गया कि अगर हम 2D और 3D शेप्स में देख रहे हैं तो क्या डिफरेंस है. 2D इज ड्रॉन ऑन अ फ्लैट पीस ऑफ पेपर. वी कैन ड्रॉ 3D ऑल्सो, बट फॉर ड्रॉइंग 2D फिगर्स वी नीड ओनली टू डायमेंशंस. बट एंड वी फॉर ड्रॉइंग 3D फिगर्स और शेप्स वी नीड 3 डायमेंशंस. वन एक्स्ट्रा डायमेंशन इज हाइट. क्लियर? With every, when we draw a cuboid, then there is a height. When we draw a cube, then there is a height. If we draw a cylinder, then also height. Sphere. अब एक sphere का case बता देता हूँ, क्योंकि sphere is slightly different. वैसे मैं फिर से समझाऊंगा one by one, but you all can understand now. See, सबने अपने घर में ball देखी है, ball, football. बॉल एंड फुटबॉल इज द एग्जाम्पल ऑफ स्फेयर. अब एक ये हम तो हमेशा कैसे बॉल ड्रॉ करते हैं, ड्रॉ कर दिया हमने ये बॉल, एक सर्कल ड्रॉ कर दिया, बॉल हो गया. लेकिन वी आर नॉट एबल टू सी इनसाइड द बॉल, हम उसके अंदर तो नहीं देख सकते. तो हम उसको देखने के लिए क्या करते हैं, हम अपनी ड्रॉइंग को ऐसे बनाते हैं. If we draw a sphere like this, ठीक है, और you can take a bowl, सबके घर में bowl होगा. You all can take a two same size bowl, okay, and put it together like this, one over the another, and you can see a sphere shape is there. And if you remove the this is a hemisphere, means half sphere. See now. This is a circle. Circle को मैंने मिटाया और उसमें ऐसे shapes बना दिए. Shapes बना दिए तो दो bowl हमारे को ऐसे दिखाई दे रहे हैं, एक ऊपर और एक नीचे. If we place together, it is a sphere. Clear? Now, here is a radius, and now the depth. Every bowl has a depth. उसमें डेप्थ होता है, यस और नो? एवरी बाउल हैज अ डेप्थ और नॉट? यस. तो वो जो डेप्थ है वो कितना होता है? डेप्थ मींस बेसिकली व्हाट? हाइट. एंड हियर द हाइट इज इक्वल टू व्हाट? रेडियस. हाइट इज इक्वल टू व्हाट? हाइट इज इक्वल टू रेडियस. क्लियर? इसीलिए इसको भी हम आर बोल सकते हैं. इन स्फीयर थर्ड डायमेंशन इज हियर. सी, दिस इज द हाइट. इफ वी सी द बोथ, देन देयर इज 2R. हाइट इज इक्वल टू 2R. यस, हाइट इज इक्वल टू 2R. मींस ए आर है और ये आर है. तो इफ देयर इज 2R, इट मींस द हाइट इज इक्वल टू 2R. समझ में आया? तो इस तरह से हम 2D और 3D शेप्स, व्हाट हैपेंड, क्या हुआ बोलो, क्या चीज नहीं समझ में आया? व्हाट? क्या नहीं? 2R. अरे अच्छा, देखो एक कटोरी है, आधी कटोरी है, तो उसका कुछ डेप्थ होगा, कुछ उसका डेप्थ होगा, और दूसरी जो कटोरी है उसका भी डेप्थ होगा. तो नहीं, एक कटोरी, सुनो पहले, लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनना है. एक कटोरी है उसका डेप्थ है, दूसरी कटोरी है उसका डेप्थ है. अब उस दोनों को कवर कर दो, ठीक है?
जब हमने उसको एक के ऊपर प्लेस कर दिया तो देयर इज टू हाइट, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ। ऐसे ही मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है कि एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, सो इट मीन्स द हाइट। और उसको जब हम एक स्टेबल चीज पे रख देंगे तो क्या होगा, उसकी जो हाइट होगी वो कहाँ से स्टार्ट होगी, फ्रॉम द बॉटम टू द टॉप, बॉटम से लेके टॉप, क्योंकि बॉटम से मिडिल जो है एक हाइट है और मिडिल से लेके दूसरी हाइट है। इज दैट क्लियर और नॉट? देखो इसको ध्यान से समझो, दैट इज वाई हियर इट इज अ 2H। ये देखो यहाँ तक एक आर है और यहां से लेके यहां तक एक आर है, सो दैट इज वाई द हाइट इज 2R। क्लियर और नॉट? लिसन वन मोर थिंग, आफ्टर कंप्लीटिंग दिस क्लास यू टेक अ बाउल एंड चेक, क्लियर? उसमें चेक करो तुम, उसे देखो प्रैक्टिकली, तो यू विल एबल टू अंडरस्टैंड कि सर 2R को, मतलब हाइट को 2R क्यों बोल रहे थे, क्योंकि देयर इज टू डेप्थ और हमने उसे जब प्लेस किया वन ओवर अनदर देन इट बिकम अ स्फीयर। और जब वो स्फीयर बना तो नीचे एक तो डेप्थ है और एक ऊपर हाइट है, तो उसका टोटल होगा हमारा हाइट फ्रॉम द एंड पॉइंट द बॉटम टू द टॉप, देयर इज 2R, सो हाइट इज ऑलवेज 2R, सो दैट इज व्हाई इट इज अ 3D शेप। ठीक है, समझ आया? अब नाउ वन मोर डिफरेंस, एक और डिफरेंस, एक और डिफरेंस बता रहा हूं जैसे अभी हमने चैप्टर नंबर 21 पढ़ा था, उसके अंदर हमने क्या पढ़ा था, एरिया पढ़ा था ना, एरिया एंड पेरीमीटर। सब भूल गए क्या चैप्टर नंबर 21? चैप्टर नंबर 21 हमने क्या पढ़ा था, एरिया एंड पेरीमीटर। तो वो एरिया और पेरीमीटर किसका था, 2D शेप्स का था, हमने 2D शेप्स का एरिया एंड पेरीमीटर किया है। तो 2D शेप का हम एरिया निकाल सकते हैं, 3D शेप का हम वॉल्यूम निकाल सकते हैं, और सरफेस एरिया निकाल सकते हैं। सरफेस क्यों सरफेस एरिया निकाल सकते हैं, क्योंकि इन अ 3D शेप देयर इज मोर देन वन फेस। सो हाउ मेनी फेसेस इन अ क्यूबॉइड, किसी को पता है कि एक क्यूबॉइड में कितना फेस होता है? वेरी नाइस, कोई भी सभी अपना इंस्ट्रूमेंट बॉक्स उठा लो और उसको चेक करो कि कितने फेसेस हैं उसके अंदर। ओके, एंड दिस इज द टुडेज होमवर्क, यू हैव टू फाइंड आउट, ये सभी लिख लेना है, बिकॉज मैं होमवर्क में पता नहीं क्या लिखूंगा, मुझे याद रहेगा कि नहीं, लेकिन यू हैव टू राइट दिस इन होमवर्क, यू हैव टू राइट द क्यूबॉइड, क्यूब, सिलेंडर, सिलेंडर एंड ऑल शेप्स। ठीक है, ये जितने भी शेप्स है, क्यूबॉइड, क्यूब, और इनमें तुम्हारे को लिखना है फेस, वर्टेक्स एंड एजेस। क्या लिखना है, तीन चीज, नंबर ऑफ फेस, नंबर ऑफ वर्टेक्स, नंबर ऑफ एजेस। नाउ फेस मीन्स दिस इज द फेस एंड वर्टेक्स मीन्स कॉर्नर, मीन्स दिस इज द कॉर्नर, सी दिस इज वर्टेक्स, क्लियर, दिस इज वर्टेक्स, एंड वॉट इज एज, द साइड इज बेसिकली कॉल्ड द एज। You have to write the number of faces, number of vertices, and number of edges for cube, cuboid, cylinder, sphere, cone, prism, and pyramid. Is that clear to everyone? Homework समझ में आ गया? Okay. So, in the next class, we continue about other shapes, okay? Still, and you have to find out if this is not available in your book, you can use internet to find the number of faces, vertices and edges, okay? And this is your homework.
यू कैन मेक अ ब्यूटीफुल टेबल, अच्छा सा एक टेबल बनाना है, यू कैन वन साइड 3D शेप्स एंड देन मतलब देन यू हैव टू राइट फेस, ऊपर लिखना नंबर ऑफ फेसेस, वर्टिसेस एंड द थर्ड नंबर ऑफ एजेस एंड मेक अ ब्यूटीफुल टेबल. और ये हमारा होमवर्क है, यू हैव टू सबमिट टिल संडे और ऑन द बेसिस ऑफ दिस यू विल गेट अ होमवर्क मार्क्स. और जो भी तुम्हारा होमवर्क है यू ऑल इंक्लूड दैट, ये एक आज के लिए ये एक होमवर्क है. इज दैट क्लियर एवरीवन? कुछ कोई डाउट है, कंफ्यूजन है तो वो पूछ सकते हैं आज. तो नाउ द क्लास इज ओवर, इफ देयर इज अ डाउट यू विल आस्क, यू विल आस्क टुमारो बिटवीन द क्लास. ओके, बाय बाय, टेक केयर एवरीवन.